दोस्तों वीवो फ़ोन पर साउंड प्रॉब्लम हो रहे हैं, ऐसे हमें बहुत ही सुनने को मिल रहे हैं। जैसे कि आपके वीवो फ़ोन पर जब भी कोई कॉल आते हैं तो कोई भी रिंगटोन साउंड सुनाई नहीं देते हैं या फिर बहुत धीमी सी साउंड आते हैं। ऐसा प्रॉब्लम भी होता है, आप चाहे सोशल मीडिया या फिर फ़ोन पे कोई भी वीडियो या फिर ऑडियो प्ले करते हैं तो वो साउंड भी बिल्कुल सुनाई नहीं देते हैं या फिर बहुत ही कम सुनाई देते हैं। आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपको इस प्रॉब्लम की सॉल्यूशंस दिखाने वाले हैं। दोस्तों आप ऐसे बहुत सारे वीडियो यूट्यूब पर देखेंगे, लेकिन हम आपके सुविधा के लिए हिंदी में सभी वीडियो बनाते हैं ताकि आपको बहुत आसानी से प्रॉब्लम की सॉल्यूशन समझ में आए। तो अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए बिना कोई वक्त ज़ाया किए हम वीडियो शुरू करते हैं। सबसे पहले ही हम ये बोल देते हैं, ये साउंड का प्रॉब्लम दोस्तों दो वजह से हो सकते हैं। एक है आपके वीवो फ़ोन पर स्पीकर पे कोई फिजिकल डैमेज आ चुके हैं, जिस वजह से आपके फ़ोन पर साउंड ठीक तरह से काम नहीं कर रहे हैं या फिर बिल्कुल भी काम नहीं कर रहा है। अगर दोस्तों आपका प्रॉब्लम ऐसा है तो आपको यहाँ पे कोई काम नहीं है, आप सिंपली चले जाए किसी एक्सपर्ट के पास और आपके प्रॉब्लम सॉल्व कर लीजिए। लेकिन दोस्तों ये प्रॉब्लम सॉफ्टवेयर ग्लिचेस की वजह से और फिर डिवाइस पे बहुत सारे उल्टा पुल्टा सेटिंग की वजह से भी हो सकते हैं। अगर आपके प्रॉब्लम ऐसा है तो इस वीडियो आपको ज़रूर काम आने वाले हैं, आपका प्रॉब्लम इससे ज़रूर सॉल्व हो जाएंगे। तो अब हम यहाँ पे सबसे पहले ही ये मेक श्योर करेंगे नोटिफिकेशन पैनल पे जाके कि हमारे फ़ोन पे कहीं डू नॉट डिस्टर्ब मोड टर्न ऑन है कि नहीं। अगर यहाँ पे डू नॉट डिस्टर्ब मोड टर्न ऑन है, जब भी हमारे फ़ोन पे कोई नोटिफिकेशंस आएंगे, कॉल्स वगैरह आएंगे, तो यहाँ पे हमें साउंड ठीक तरह से नहीं सुनाई दे सकते हैं या फिर बिल्कुल भी नहीं सुनाई दे सकते हैं। और ये प्रॉब्लम आपके वीडियो या फिर ऑडियो प्ले में भी हो सकते हैं, इसलिए आप सिंपली इसको टर्न ऑफ कर दीजिए। इसके साथ साथ आपको अपने फ़ोन पे जितने सारे वॉल्यूम के सेक्शंस हैं वो सारे सेक्शंस को पूरी तरह से यहाँ पे बढ़ा लेना है। ये सब कुछ कर लेने के बाद आपको एक बार अपने डिवाइस को रीस्टार्ट कर लेना है। रीस्टार्ट करने के बाद आपको ये मेक श्योर करना है कि आपके फ़ोन पर जो स्पीकर हैं वो क्लीन है कि नहीं, क्योंकि यूज़ करते करते इस पे बहुत सारे धूल जमा हो जाते हैं जिस वजह से हमें क्लियरली साउंड नहीं सुनाई देते हैं। इसलिए आप सिंपली यहाँ पे स्पीकर को बहुत धीरे धीरे से अच्छी तरह से क्लीन कर लीजिए। दोस्तों अगर ये सब करने के बाद भी आपके वीवो फ़ोन पर साउंड प्रॉब्लम हो रहे हैं तो हो सकते हैं कि यहाँ पे आपका वीवो फ़ोन हेडफ़ोन मोड पे स्टक हो गया है। कई बार ऐसा होता है कि हम हेडफ़ोन यूज़ करने के बाद उसे निकाल लेते हैं, लेकिन फिर भी ये हेडफ़ोन मोड पर ही स्टक होके रह जाते हैं, जिस वजह से बाद में हमारे यहाँ पे कोई भी रिंगटोन नोटिफ़िकेशन साउंड सुनाई नहीं देते हैं, कोई भी ऑडियो वीडियो का साउंड भी सुनाई नहीं देते हैं। इसलिए आप यहाँ पे इसे हेडफ़ोन मोड स्टक से छुड़वाने के लिए सिंपली सेटिंग्स पे चले जाएँ। सेटिंग्स पे जाने के बाद आपको जो करना है, स्क्रॉल करके बिल्कुल बॉटम पे चले जाना है, सिस्टम पे टैप करना है और नीचे यहाँ पे आपको रीसेट ऑप्शंस दिखेंगे, इस पे टैप कर लीजिए। रीसेट ऑल सेटिंग्स पे टैप कर लीजिए और यहाँ पे आप रीसेट ऑल सेटिंग्स कर दीजिए। कई बार ऐसा होता है कि रीसेट ऑल सेटिंग्स करने से अगर आपका फ़ोन हेडफोन मोड पे स्टक है या फिर कोई दूसरे कस्टमाइज सेटिंग्स के वजह से ये साउंड प्रॉब्लम हो रही थी तो वो सॉल्व हो जाते हैं। लेकिन अभी भी आपके प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुए तो आपको जो करना है, आपके डिवाइस को पावर ऑफ कर देना है। ये पावर ऑफ होने तक हम यहाँ पे इंतज़ार करेंगे। अब हमें जो करना है, इस जगह पे वॉल्यूम अप बटन और पावर बटन पे एक साथ प्रेस करके होल्ड करके रखना है जब तक कि ये रिकवरी मोड पे चला ना जाए। तो देखिए यहाँ पे ये रिकवरी मोड पे ऑलरेडी जा चुके हैं। यहाँ पे हम वॉल्यूम डाउन बटन की मदद से नीचे रिकवरी मोड चूज़ करेंगे और अब हम पावर बटन पे क्लिक कर देंगे। तो जैसे कि आप देख सकते हैं ये यहाँ पे रिकवरी मोड पे आ चुके हैं। इस जगह पे हमें क्लियर डेटा ऑप्शन को चूज करना है। यहाँ पे हमें दो ऑप्शन दिखेंगे, हमें इस जगह पे क्लियर कैशे कर देना है। फ़ोन पे बहुत ज़्यादा दिनों तक यूज़ करने से बहुत सारे कैशेज एंड कुकीज़ जमा हो जाते हैं, जिस वजह से हमारे फ़ोन पे साउंड प्रॉब्लम हो सकते हैं। इसलिए आपको यहाँ पे सिंपली क्लियर कैशे कर देना है रिकवरी मोड पे आके। तो यहाँ पे क्लियर कैशे हो चुके हैं। अब हम रिटर्न कर लेंगे, बैक कर लेंगे यहाँ से। अब हम इसे सिंपली रीस्टार्ट कर लेंगे। दोस्तों इनमें से दिखाए हुए सारे सोल्यूशन में से कोई ना कोई सोल्यूशन से आपके प्रॉब्लम ज़रूर सॉल्व हो जाएंगे।
Today, 1 in 5 girls worldwide are out of school. अगर आप हमारे वीडियो को देख के आपके प्रॉब्लम सॉल्व करने में सफल रहे तो वीडियो को ज़रूर लाइक करें, हमें कमेंट पे बताएं और सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। धन्यवाद।